ज्यादा मुझे नहीं लगता बाइक स्टार्ट होगी, क्योंकि मेयर पानी में भीग चुकी है बाइक, पानी में तो भीग चुकी है। मेयर कराची साहब ने कहा था, मैंने कराची बिल्कुल साफ कर दी है। और देखिए माशाल्लाह, बाइक तो छोड़ दें, अभी मेयर ने ऐलान करा है कल कि वो कुछ बोट्स देगा हमें, हम बोट्स पे सफ़र करेंगे। बाइकें भी जमा हो रही हैं और गाड़ियाँ भी जमा हो रही हैं, क्योंकि हमें बोट्स मिलेगी। ये क्या बात है, पाकिस्तान कराची में इतनी बारिश हो गई कि बोट्स मिलेंगे हम लोग। भाई क्या हो गया, कराची में अगर 4 छींटे पड़ जाए तो कराची डूब जाता है, आपको पता नहीं है। आप देख रहे हैं कितनी खुशहाली है, लाइट भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। और ये खुशहाली नहीं है, ये तब्दीली है, असल में तब्दीली आ चुकी है। तो बाइक छोड़ें फिर बोट ले लेते हैं, बोट ले लेते हैं, बेहतर यही, बेहतर यही है। इसी में बेहतरी। हमें हॉस्पिटल जाना है, हम बोट पे चले जाते हैं, कोई मसला नहीं। वसीम अख्तर साहब, पाकिस्तान जिंदाबाद।